अबे साले, अबे ऑटो के आगे काहे कूद रहा है, मरना है का? अरे नहीं भैया, हमको तो हॉस्पिटल जाना है, ऑटो ढूंढ रहे थे। अबे तो ऑटो ढूंढ रहे थे तो ऑटो में बैठो, चलो छोड़ देते हैं हॉस्पिटल। अरे यार वहाँ ऊपर कहाँ पहुँच गए, नीचे बैठो यार। अरे महाराज, ऑटो में बैठना है, नीचे नहीं बैठना है। और अभी तो रुको। अरे यार तुम हो एकदम से चूते यार, तुमको सीट पर बैठने कह रहे हैं, तुम वहाँ मरे जा रहे हो। सीट पर बैठ लो भैया। अरे महाराज, ये ड्राइवर सीट है, हमको पीछे बैठना है। तुम ही समझ लो, हम पीछे बैठ जाते हैं। जाओ पीछे बैठो। कहाँ यार ड्रामा फैलाए हो, हमको लेट हो रहा है, इसको भगाओ जल्दी से। ये भगवान क्या जुलूम है। सारी बात